हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। और अभी स्नोफॉल बहुत ज़्यादा तेज़ हो रही है। स्टॉकहोम स्वीडन में भी हो रही है और गॉथेनबर्ग और आई थिंक अदर पार्ट ऑफ स्वीडन में भी हो रहा होगा, मुझे नहीं पता। यहाँ पे तो स्नो स्टॉर्म हुआ है और अभी हम लोग जा रहे हैं कहाँ पे पता है? हॉस्पिटल। कल रात को भी हम लोग हॉस्पिटल गए थे। अभी हो रहा है स्नो स्टॉर्म स्टॉकहोम में। कल काफ़ी तेज़ होने वाला है और आज नेहल का ड्यू डेट है। हम लोग जा रहे हैं चेक करवाने। बेबी का चेकअप है और बेबी का थोड़ा मूवमेंट चेक करने, क्योंकि नेहल को थोड़ा कम फील हो रहा है और ड्यू डेट में कॉन्ट्रैक्शन नहीं है, तो यहाँ पे कुछ केयर नहीं करते। चलो, कैसा फील हो रहा है आज? गुड। डर लग रहा है थोड़ा सा। स्नो देख के डर लग रहा है इसको। बहुत ज्यादा स्नोफॉल हो रही है। कल आई थिंक पूरा दिन कल होगी, रात भर होगी और कल 3 o'clock तक स्नो स्टॉर्म वार्निंग है। बट कोई नहीं, कर लेंगे और सब कुछ ठीक ही हो जाएगा, है ना? चलो, हम लोग जा रहे हैं डैंड्रेड, हमारा हॉस्पिटल वहाँ पे है। नेहल को क्या हुआ कि जब आप कोई अगर प्रेग्नेंट होगा तो क्या होता है कि मूवमेंट कभी कभी फील नहीं होता बेबी का, तो थोड़ा डर जाता है इंसान। तो कल हम लोग गए थे हॉस्पिटल, सब ठीक था। और आज है नेहल का मिडवाइफ यहाँ पे जो होते हैं वहाँ पे मिडवाइफ चेकअप, तो वहाँ जा रहे हैं। और उसके बाद यहाँ पे जैसे इंडिया में सिजेरियन कर लेते, सी सेक्शन हो जाता है जब ड्यू डेट चला जाता है, या फिर बोल के भी करवा लेते, लेकिन यहाँ पे वो चीज़ नहीं होती। नहीं। तो यहाँ पे क्या होता है कि आपको वेट करने के लिए बोलते हैं वो लोग, तो पेशेंटली वेट करो। और कल हमने बोला कि हम लोग को ऐसे आज ड्यू डेट था और कुछ फील नहीं हो रहा है, तो बोले कि कोई बात नहीं, तुम लोग वेट करो और 1 वीक मैक्सिमम वेट करेंगे। उसके बाद वो इंड्यूस करेंगे, लाइक आर्टिफिशियल लेबर पेन देंगे, और उसके बाद भी कुछ नहीं होता है तो देन दे विल गो फॉर सी सेक्शन। तो ये सब चीज़ है। बट आप देखो कि ये सीन है, बहुत सुंदर लग रहा है। हम लोग को तो कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है क्योंकि हवा नहीं चल रही है, तो और अगर आप अच्छे से पैक होके आ रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, तो ठीक है। बट बेबी थोड़ा सा आ जाए जल्दी। 7 मार्च को हमारा ड्यू था, वैसे लोग पूछ रहे थे। विल सी। हम लोग थोड़ा डाउटफुल है कि बस सर्विसेज अभी चल रही है या नहीं, क्योंकि हमने देखा ऐप में चल रही है, पता नहीं। तो मिडवाइफ क्लिनिक आए थे, सब कुछ सही है? हाँ, सब सही। थोड़ा ये वेट चेक कर लेते हैं, ठीक है? चलो। ओ भाई साहब, ओह माय गुडनेस, मेरा 87.6 है। तो जिंदगी में नहीं हुआ कभी। बट अभी नेहल को बोला है कि बाहर वेट करने के लिए, क्योंकि तेरा ब्लड प्रेशर थोड़ा सा हाई साइड पे है। हाँ। तेरा कभी हुआ है ऐसे पहले? नहीं। बट अभी थोड़ा 15 मिनट वेट करेंगे फिर निकल जाएंगे घर। अभी उन्होंने बोला 1 वीक वेट करेंगे वो लोग कॉन्ट्रैक्शन होने के लिए नेचुरली। उसके बाद लाइक आफ्टर 7 days वो होगा। Up to 7 days the hospital will call us। हाँ, हॉस्पिटल। और अगर आपका दूसरा बेबी है और सब कुछ नॉर्मल है, उस केस में 2 वीक वेट करेंगे। अगर पहला बेबी है और सब नॉर्मल है तो 1 वीक वेट करेंगे। तो ये चीज़ आप दिमाग में रख सकते हो अगर आप स्वीडन में हो और प्रेग्नेंट। और आप यहाँ के सिस्टम को ट्रस्ट नहीं करते। हाँ, होता है, मतलब कुछ लोगों का मिक्स रिव्यूज रहता है कि हमको अच्छा लगा नहीं लगा, बट अगेन सब्जेक्टिव। मेरी एक मीटिंग है, मुझे जल्दी पहुंचना पड़ेगा, इसलिए मुझे मेट्रो स्टॉप से घर के लिए चल के जाना पड़ रहा है स्नो में। लेकिन मज़ा आ रहा है मुझे बहुत ज़्यादा। और ये स्नो साला ऐसा नहीं कि एक तरफ से हो रहा है, हर तरफ से। तुम इस तरफ भी मुँह करो तुम्हारे मुँह पे स्नो आएगी, तो वो दिक्कत है। कोई भी ज़्यादा मतलब बाहर इतना घूम नहीं रहा है आज, क्योंकि बहुत ज़्यादा तेज़ स्नो हो रही है। बट अपन पहुंच जाएंगे, खतरों के खिलाड़ी। बट हाँ, हॉस्पिटल का सब कुछ सही रहा, लाइक मिडवाइफ वाला। तो हाँ, बस यही मैं बताना चाह रहा था। तो सब सही चल रहा है यार, जब हो जाएगा नेक्स्ट वीक पता ही चल जाएगा, है ना? ये देखो, इतनी स्नो हो रही है फिर भी बसेस वगैरह चल रही है यहाँ पे।
मुझे देख के और ये मौसम देख के आपको लग रहा हो कि बहुत ज़्यादा ठंड है। ठंड तो है भाई, लेकिन मुझे ठंड नहीं लग रही क्योंकि मैं अच्छे से पैक होके आया हूँ। मुझे लिटरली गर्मी लग रही है और मैं अभी चल भी रहा हूँ तेज़ तेज़, तो इसलिए मुझे गर्मी लग रही है। बस ये जो पार्ट है यहाँ पे बर्फ़ के लिए मुझे ठंडा लग रहा है, बाकी यार बॉडी गर्म है। तो ये सब देख के डर मत जाना स्वीडन आने के लिए। तो इसी के साथ ही ये व्लॉग खत्म हो जाता है गाइस। मुझे बस दिखाना था कि स्नो कैसा हो रहा है और लाइफ में क्या चल रहा है, नेहल कैसी है। तो होपफुली ये जो वीडियो है आपको थोड़ा बहुत पसंद आया होगा और हम लोग मिलते हैं आपको अगली वीडियो में बहुत ही जल्दी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, बाय।